महान ज्ञानी समर्थ रामदास की महिमा को दर्शाने वाली एक और घटना घटी। लेकिन यह घटना जंगल में नहीं, बल्कि वीर शिवाजी महाराज के किले में घटी। एक बार समर्थ रामदास वीर शिवाजी से मिलने उनके किले में आए। उसी समय समर्थ रामदास के प्रमुख शिष्य उत्तमर ने किले के बगीचे में लगे फलों को तोड़ने की अनुमति मांगी। इस पर समर्थ रामदास ने कहा, मैं ही तोड़कर देता हूं, और नीचे पड़ी एक पत्थर उठाकर फलों की ओर फेंक दिया। वह पत्थर गलती से एक पक्षी को लग गया। पक्षी तड़पते हुए नीचे गिरकर मर गया। यह देखकर वहां मौजूद लोग आपस में कहने लगे, ये तो बड़े ज्ञानी माने जाते हैं, लेकिन पत्थर मारकर एक पक्षी को मार डाला। यह सुनकर समर्थ रामदास ने राम मंत्र की महिमा को दर्शाने वाला एक भजन झंझूट नामक राग में गाया। भजन गाते हुए उन्होंने नीचे पड़ी मृत पक्षी को उठाकर आकाश में उछाल दिया। वह पक्षी जीवित होकर उड़ गया। ऐसी मान्यता है कि हिंदुस्तानी संगीत के झंझूट राग में गाने से कोई भी बीमारी दूर हो सकती है। कर्नाटक संगीत में इसी तरह के सेंचरुट्टी राग को भक्ति भाव से गाया जाए तो मानसिक रोग भी दूर होते हैं। समर्थ रामदास द्वारा मृत पक्षी को जीवित कर देने की खबर पूरे नगर में फैल गई। उस समय मावली नगर पर शासन कर रहे मुगल शासक को भी यह खबर मिली। उसकी पत्नी मानसिक भ्रम पागलपन से पीड़ित थी। वह मुगल शासक मावली नगर के सभी हिंदुओं को इस्लाम कबूल करने के लिए अत्याचार कर रहा था। ऐसे शासक ने ही समर्थ रामदास के पास आकर विनती की, मेरी पत्नी का मानसिक भ्रम दूर कर दीजिए। समर्थ रामदास ने सोचा, इस शासक को सही राह पर लाने का यह अच्छा मौका है। उन्होंने शासक की पत्नी को अपने सामने 3 घंटे तक मालकौंच राग में राम भजन गाने के लिए कहा। तीसरे घंटे में शासक की पत्नी का मानसिक भ्रम दूर हो गया और वह ठीक होकर उठ खड़ी हुई। समर्थ रामदास ने उसे भी अपने साथ मिलकर भजन गाने के लिए कहा। मुगल शासक शर्म से सिर झुका लिया। हिंदुओं पर किए गए अत्याचार का प्रायश्चित करने के लिए उसने समर्थ रामदास से मार्गदर्शन मांगा। रामदास ने कहा, लोग जब भी एक दूसरे से मिलें तो राम राम कहकर अभिवादन करें। उस दिन से महाराष्ट्र, मावली नगर और उत्तर भारत के कई इलाकों में लोग एक दूसरे से राम राम कहकर अभिवादन करने लगे। महान ज्ञानी समर्थ रामदास की मधुर भक्ति और राम नाम के प्रभाव से हमारे देश में एक हिंदू साम्राज्य की स्थापना हुई। रायणान राम राम।